हेलो गाइस, मैं फिर आ गया तुम लोगों को अपनी पक्षियों को दिखाने और दिखाऊंगा और मनोरंजन करूंगा। और ये जो क्यूट क्यूट है ना, इसे देख के मन भर जाता है। तो आपको भी मन भरने के लिए मैं आया हूँ। मेरे टैलेंट तो नहीं है बात करने का, लेकिन क्या करूँ, अगर कुछ नहीं बोलूँगा तो आपको बुरा लगेगा ना, इसलिए मैं बता रहा हूँ मेरे पक्षियों के बारे में। आप लोग हाँ। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। आगे जाके मैं शायद सीख जाऊँ। मैं सीखने ही आया हूँ यहाँ पर, शायद सीख जाऊँ, इसलिए अगर मैं सीख गया तो